ખેડૂતોના હિતમાં જે બે બિલ પાસ કરવામાં આવ્યા છે એના કારણે આવનારા દિવસોમાં ખેડૂતોને એનો ખૂબ લાભ મળવાનો છે. પરંતુ કોંગ્રેસ કે જે સતત નેગેટિવ વિચારતી હોય છે, એમણે કેટલાક જગ્યાએ ખેડૂતોને ગેરમાર્ગે દોરવાનો પ્રયત્ન કર્યો, ભ્રમિત કરવાનો પ્રયત્ન કર્યો છે, અને ત્યારે સાચી માહિતી ખેડૂતો સુધી પહોંચે એના માટે કેન્દ્ર સરકારના અલગ અલગ મંત્રીઓ અલગ અલગ રાજ્યમાં અલગ અલગ શહેરોમાં જઈને આપ સૌના માધ્યમથી એમનો એક સંદેશો, એમને એક સાચી માહિતી પૂરી પાડવાનો જે એક પ્રયત્ન થયો છે, એના અનુસંધાને આજે કેન્દ્રીય મંત્રી આદરણીય શ્રીમતી સ્મૃતિ ઈરાનીજી એ આપણી વચ્ચે અમદાવાદમાં આવ્યા છે અને આપણને આ બિલ અંગેની પણ માહિતી આપશે, એનાથી થનારા ફાયદા એની પણ વિગતવાર માહિતી આપશે. આ બિલોને કારણે ખેડૂત કેવી રીતે આત્મનિર્ભર બનશે એની પણ વિશેષ માહિતી વિગતવાર આપને આપશે. તો હું વિનંતી કરીશ આદરણીય સ્મૃતિજીને કે આપ પ્રેસને સંબોધન કરો. ધન્યવાદ. આજે આ પ્રેસ કોન્ફરન્સમાં આપ સૌ પધાર્યા, મારા તરફે સૌને ખૂબ ખૂબ આભાર. ગત સંસદ કે સત્ર મેં દેશ કી જનતાને આત્મનિર્ભર ભારત કે પ્રધાનમંત્રી જી કે સંકલ્પ કો કૃષિ ક્ષેત્ર કે લિયે ફલીભૂત હોતે દેખા, જબ કૃષિ સંબંધિત તીન ઐતિહાસિક બિલ દેશ કી સંસદ મેં પારિત હુએ. યે દુર્ભાગ્ય કા વિષય હૈ કે જબ રાષ્ટ્ર કી અર્થવ્યવસ્થા મેં ક્રાંતિ લાને વાલે ઐતિહાસિક કદમ ઉઠાએ ગયે, રાષ્ટ્ર કે કિસાન કો સશક્ત કરને કે લિયે સંસદ મેં બિલ લાએ ગયે, એસે મેં કોંગ્રેસ કા શીર્ષ નેતૃત્વ સંસદ કે સદન સે ગાયબ થા. અપની અનુપસ્થિતિ મેં કોંગ્રેસ કે શીર્ષ નેતૃત્વ ને કૃષિ ક્ષેત્ર મેં ઇન ક્રાંતિકારી કદમો કો ઇન બિલો કો જિસ પ્રકાર સે કલંકિત કરને કા દુસ્સાહસ કિયા હૈ વો અપને આપ મેં નિંદનીય હૈ. સંસદ કે દોનો સદનો મેં ક્યા કાનૂન પારિત હુએ, દેશ કે 74 સાલ આઝાદી કે ઇસમેં માત્ર દેશ કા કિસાન હી મજબૂર થા કે ઉસે એક હી જગા જાકર કુછ લાઇસેન્સ વ્યાપારીઓ કો અપની ફસલ બેચની પડતી થી. સંસદ કે સત્ર મેં જો કૃષિ બિલ પારિત હુએ ઉસકી વજહ સે આઝાદ હિન્દુસ્તાન મેં પહેલી બાર દેશ કા કિસાન સહી માયને મેં આઝાદ હુઆ. અબ દેશ કે કિસાનો કે પાસ યે આઝાદી હૈ કે વો રાષ્ટ્ર કે કિસી ભી પ્રદેશ મેં કિસી ભી શહેર ગાંવ વ્યક્તિ અથવા સંગઠન કો અપની ફસલ બેચ સકતે હૈ. કિસાન અપની ફસલ કિસકો કિતને મેં બેચેગા ઇસકા નિર્ણય કિસાન સ્વયં લેગા. લેકિન કિસાન કો બિચોલિયો સે આઝાદ હોતે દેખ કોંગ્રેસ કા નેતૃત્વ તિલમિલા ઉઠા, ક્યોંકિ વર્ષો વર્ષ કિસાન કો બિચોલિયો કે સમ્મુખ બાંધ કે રખ કર હી કોંગ્રેસ કી રાજનીતિ ચલતી આઈ હૈ. એક પ્રગતિશીલ રાષ્ટ્ર મેં દેશ કા કિસાન ભી પ્રગતિ કે પથ પર ચલે, ઇસલિયે દેશ કી સંસદ મેં જો કાનૂન લાયા ગયા ઉસ કાનૂન મેં યે લિખા ગયા કે કિસાન કી જો ભી ફસલ ખરીદતા હૈ ઉસે ઉસ ખરીદ કા ભુગતાન કિસાન કો તુરંત કરના પડેગા, ઝ્યાદા સે ઝ્યાદા 3 દિન મેં કિસાન કી ફસલ કા પૈસા ખરીદને વાલે કો દેના પડેગા.
ये किसी भी देश के नागरिक की सोच के परे है कि अगर किसान को तुरंत उसकी फसल का पैसा मिलता है तो उसका विरोध कांग्रेस पार्टी क्यों करती है। कानून के अंतर्गत यह भी सुनिश्चित किया गया कि किसान विक्रेता को जब अपनी फसल बेचेगा तो उस करार के अंतर्गत ना किसान की जमीन बेची जा सकती है, ना किसान की जमीन गिरवी रखी जा सकती है, ना किसी भी रिकवरी के प्रोसीजर में किसान की जमीन को अटैच किया जा सकता है। किसान की जमीन सुरक्षित हो ऐसा कानून जब पास हुआ तब कांग्रेस ने बढ़ चढ़कर इस कानून का समर्थन नहीं किया। देश के नागरिक भलीभांति जानते हैं कि कांग्रेस के जिस प्रमुख परिवार के एक प्रमुख सदस्य ने जीवन भर किसानों की जमीन लूटी हो वो परिवार क्यों चाहेगा देश के किसान की जमीन सुरक्षित रहे। लेकिन संसदीय व्यवहार में शायद ही राष्ट्र के इतिहास में कभी हुआ हो कि राज्यसभा में जब बिल चर्चा में गया तब राज्यसभा में विराजित उपसभापति पर कांग्रेस और उनके सहयोगी दलों ने अटैक किया। ये वो पद है जिसे राष्ट्र के उपराष्ट्रपति जी सुशोभित करते हैं। कांग्रेस पार्टी ने उन लोगों को समर्थन किया जिन्होंने देश के उपराष्ट्रपति के पद पर हमला बोला। देश के उपराष्ट्रपति उपसभापति देश की जनता के प्रतिनिधि हैं, लेकिन अपनी राजनीति को चमकाने के लिए कांग्रेस और उनके सहयोगी मित्रों ने इस प्रकार का दुस्साहस किया। फिर भी भारतीय जनता पार्टी का संकल्प फलीभूत हुआ। कृषि क्षेत्र से संबंधित ये तीनों ऐतिहासिक बिल पारित हुए और आज उसी संदर्भ में एक प्रगतिशील गुजरात के माध्यम से मैं राष्ट्र भर के किसानों को विशेष अभिनंदन और बधाई देती हूं। आत्मनिर्भर भारत की जो संकल्पना है आदरणीय प्रधानमंत्री जी की, उस संकल्पना में इस बात को सरकार ने सुनिश्चित किया है कि आर्थिक व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए, सशक्त करने के लिए यह जरूरी है कि देश के किसान को भी समृद्ध बनाया जाए। इसी श्रृंखला में नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने कृषि इंफ्रास्ट्रक्चर की दृष्टि से 1,00,000 करोड़ रुपया अपने बजट से कृषि क्षेत्र के लिए सुनिश्चित किया है। आत्मनिर्भर भारत में ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए किसान और खेत के साथ साथ मत्स्य पालन के लिए 20,000 करोड़ रुपया सुनिश्चित किया गया। एनिमल हस्बेंड्री में 13,500 करोड़ का वैक्सीनेशन प्रोग्राम सुनिश्चित किया गया। साथ ही एनिमल हस्बेंड्री के क्षेत्र में इंफ्रास्ट्रक्चर को सशक्त करने के लिए 15,000 करोड़ रुपया आवंटित किया गया। जो कांग्रेस पार्टी वर्षों वर्ष तक देश के किसानों और कृषि क्षेत्र में अपनी राजनीति करते हुए किसान को मोहरा बनाती थी, मुझे याद है कि उस कांग्रेस पार्टी ने तब भी विरोध किया था जब नरेंद्र भाई मोदी ने इस बात का उल्लेख किया, घोषणा की कि जनधन खातों के माध्यम से देश का वो किसान जो आज तक बैंकिंग व्यवस्था से नहीं जुड़ा उसको भी हम बैंकिंग व्यवस्था से जोड़ेंगे। तत्पश्चात किसान सम्मान निधि की घोषणा हुई और मात्र 1.5-2 साल के अंतराल में देश के 10 करोड़ से ज्यादा किसानों को सीधा उनके बैंक के खाते में 93,000 करोड़ रुपया
नरेंद्र भाई मोदी की सरकार ने सीधा उनके खाते में सुनिश्चित किया। मृदा परीक्षण, सॉयल हेल्थ टेस्टिंग, इसका एक ऐतिहासिक शुरुआत हमने गुजरात प्रदेश में देखा और आज राष्ट्रीय स्तर पे इस कार्यक्रम के माध्यम से 11 करोड़ से ज्यादा सॉयल हेल्थ कार्ड हमारे किसान भाइयों और परिवारों के मध्य में वितरित किया गया है। अंतोगत्वा यही कहना चाहूंगे कि कृषि के क्षेत्र में क्रांति आए, किसान संपन्न हो, उस दृष्टि से गए संसद के सत्र में किसान के पास बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर हो, स्टोरेज हो, किसान टेक्नोलॉजी से जुड़े और देश का किसान सही मायने में स्वतंत्र रूप से अपनी फसल को ना सिर्फ उगाए बल्कि जिसको बेचना चाहता है, जितनी कीमत पर बेचना चाहता है, वो आजादी देश के किसान को देने के लिए मैं प्रदेश अध्यक्ष की अनुमति से गुजरात भारतीय जनता पार्टी की पूरी प्रदेश की टीम की ओर से माननीय प्रधानमंत्री जी का विशेष अभिनंदन करती हूं। नाउ आई लीव द फ्लोर ओपन फॉर क्वेश्चंस। आप सब जानते हैं कि ईनाम की एक शुरुआत की थी, 1000 से ज्यादा ई मार्केटिंग के इस प्लेटफॉर्म पर मंडियों के माध्यम से किसान जुड़े हैं। जब हम बात करते हैं कि 10 करोड़ लोग बैंकिंग व्यवस्था से डायरेक्ट जुड़े हैं, तब इस बात को भी हम सुनिश्चित करते हैं कि ये किसान अपने प्रदेश की सरकारों के माध्यम से केंद्र की सरकार के सभी योजनाओं का लाभ उठाने में सक्षम है। विशेषतः किसान सम्मान निधि की वजह से पहली बार प्रदेश सरकारों के समन्वय की वजह से अधिकृत जो किसान है, जो लाभ पाने का हकदार है, उसे प्रदेश की सरकार सुनिश्चित करके भारत सरकार को बतलाती है और फिर किसान को यह स्वतंत्रता दी जाती है कि वो टेक्नोलॉजी से जुड़े। ईनाम इसका एक उदाहरण है। दूसरा उदाहरण, कृषि विज्ञान केंद्र जो राष्ट्र के इतिहास में पहली बार हर जिले में खुल रहे हैं, उसके माध्यम से भी स्थानीय स्तर पर, चाहे वो एप्स हो, चाहे वो वन ऑन वन कॉन्वर्सेशन हो, चाहे मार्केटिंग की नई व्यवस्थाओं हो, इससे सरकार ने किसान को जोड़ने का प्रयास किया है। आत्मनिर्भर भारत पैकेज का जो मैंने उल्लेख किया, उसमें एक विशेष प्रावधान है, 2 लाख माइक्रो फूड एंटरप्राइजेस को समर्थन देने की, जिसमें जो कृषि FPOs के माध्यम से या इंडिविजुअली FSSAI के स्टैंडर्ड्स को पाना चाहते हैं, जो किसान एक्सपोर्ट ओरिएंटेड होना चाहते हैं, उनके लिए एक अवधि, एक स्टैंडर्ड और पैसा सुनिश्चित किया गया है। साथ ही बजट में आपने सुना होगा 10,000 देश में FPOs को सरकार 5,000 करोड़ का समर्थन दे रही है आर्थिक रूप से। हमारा मानना है कि प्रदेश की सरकारें कृषि हित में इन सभी योजनाओं में किसान को डिजिटली अथवा ऑफलाइन निरंतर जोड़ती रहेगी। इस व्यवस्था में सर किसान के पास 3 पायदानों में इंसाफ पाने के प्रावधान हैं। सबसे पहला SDM के लेवल पर समय अवधि है कि 30 दिन में किसान की जो चुनौती है उसका निवारण कर किसान को समाधान देना होगा और जो कंसिलिएशन का बोर्ड बनाएगा SDM, उसमें किसान का भी प्रतिनिधि होगा। दूसरा छंद है कि अगर SDM के लेवल पर किसान अपने आप को समाधान की दृष्टि से नहीं पाता है सैटिस्फाइड, तो वो कलेक्टर तक जा सकता है, राज्य स्तर तक जाने की भी व्यवस्था है और ये कानूनी व्यवस्था इस बिल में है। आत्मनिर्भर भारत का जब पैकेज घोषित हुआ था, मई की शुरुआत अप्रैल के अंत में हुआ था, ये घोषणाएं वित्त मंत्री जी द्वारा आत्मनिर्भर पैकेज में हो चुका था। साथ ही गुजरात जैसा प्रगतिशील प्रदेश
जिसमें अपने आप में किसान जब नई व्यवस्थाओं से जुड़ता है तो कितनी प्रगति कर पाता है, ये एक सुनहरा उदाहरण है। जहां पर किसान को अगर स्वतंत्रता मिलती है तो आर्थिक व्यवस्थाओं को सुदृढ़ करने में वो ऐतिहासिक कदम स्वयं उठा सकता है। आप जिस संदर्भ में प्रश्न पूछ रहे हैं उस संदर्भ का एक ही उत्तर है कि जो व्यक्ति एक सोफा लगाकर ट्रैक्टर पे विराजमान है, ऐसा वीआईपी किसान कभी भी उस व्यवस्था को समर्थन नहीं देगा जो व्यवस्था किसान को, साधारण किसान को, छोटे किसान को बिचौलियों से मुक्त करता हो। राहुल गांधी ने कहा कि हमारी सरकार आएगी तो हम ये तीनों बिल फाड़ के डस्टबिन में डाल देंगे। संसदीय परंपराओं का अपमान करना उनकी एक फितरत है। ये वो सज्जन है जिन्होंने मनमोहन सिंह जी द्वारा लाया गया ऑर्डिनेंस भी फाड़ दिया था। भारत की संसद का सम्मान उनसे अपेक्षित करना व्यर्थ है। लेकिन उन्होंने अपने ही इस उत्तर में एक बहुत बड़ा प्रश्न खड़ा कर दिया। जब देश की जनता जब तक है तब तक राहुल गांधी का वो सपना पूरा नहीं होगा। It would not be appropriate for me in my constitutional position to speak on any active investigation. Like I said, it would be inappropriate for me to talk about an active investigation about Sushant, or for that matter regarding Hathras. I have made my statement publicly known. Not only it is now available to public at large that an SIT was constituted by the state government, it is now also found that the state government has referred the case to CBI. Now, till such time CBI does not make a statement on the issue, I think as a representative of the government, it would be a bit of a irresponsible stance for me to clarify on behalf of CBI. However, main bol do sir. Sir, can I? It's a law and order issue. I'm the Minister of Women and Child Welfare, last I checked. But if you allow me, can I answer the lady? Thank you so much. Madam, as a female politician, I can say that under my division comes the National Commission for Women. National Commission for Women is currently pursuing 7,000 active cases across the country. National Commission for Protection of Child Rights is pursuing close to 1,300 cases across the country. Under such cases, madam, they coordinate with state investigative agencies and home ministries to ensure that justice is given to the victim concerned. As far as Hathras goes, I can confirm to you that though I do not call up any other chief minister in the country in active investigation, since I'm prohibited so that I do not interfere in the workings of the commissions, I did request a conversation with the Uttar Pradesh chief minister. He has assured me that not only be stringent action taken, but post that conversation, I see that he has referred the case to CBI. I also believe that he has brought administrative action against the SP of the district. And I'm sure once the SIT report comes through, he will take appropriate actions against all parties involved. Insofar as your question about whether koi danga phailane ka kaam kar raha hai, ye press ke madhyam se sunishchit hua hai कि लोग चाहते हैं कि जातिगत दंगा भड़के। मेरा विश्वास है कि उत्तर प्रदेश की जनता और देश की जनता इस प्रकार की पॉलिटिकल टेंडेंसीज को अपना समर्थन नहीं देगी। यस मैम। हमने गवर्नमेंट से रिपोर्ट नेशनल कमीशन फॉर विमेन में अपेक्षित है, इसलिए जब तक वो रिपोर्ट मेरे सम्मुख ना आ जाए मैं उस रिपोर्ट के आधार पर कुछ कह नहीं पाऊंगी। लेकिन निश्चित रूप से मुख्यमंत्री जी से जब मैंने प्रश्न किया कि हाथरस के विक्टिम को किस प्रकार से न्याय सुनिश्चित करवाया जाएगा, मुझे आश्वस्त किया गया है कि एसआईटी रिपोर्ट के पश्चात जो जो अगर अधिकारी भी हों इसमें,
अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी का हनन करते नजर आते हैं तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री उनके खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। मैडम, लाइक आई सेड, इट्स एन एक्टिव इन्वेस्टिगेशन, नाउ रेफर टू द सीबीआई। वंस सीबीआई स्पोक्सपर्सन टेल्स यू एंड इज इन अ पोजिशन टू टेल यू द डिटेल्स दैट हैव बीन रेफर्ड टू हिम, दैट वुड बी अ मच मोर क्लियर ऑनेस्ट आंसर। आई एम श्योर यू डू नॉट एक्सपेक्ट रिटोरिक्स फ्रॉम मी in the absence of details, since I am not a part of the investigation or the investigating agency. Yes, ma'am. मैम, आप जानते हैं कि मोदी सरकार में विशेष गैंगरेप को लेकर और बच्ची के गैंगरेप को लेकर जो अमेंडमेंट आया, तत्पश्चात सजाए मौत सुनिश्चित की गई है जहां तक कानून का प्रावधान है। साथ ही यूपीए सरकार ने बढ़ चढ़ के बात की थी निर्भया फंड की, लेकिन आपको ज्ञात है कि निर्भया फंड का एक भी रुपया यूपीए सरकार के अंतर्गत केंद्र की ओर से प्रदेश सरकारों को आवंटित नहीं किया गया था। हमारी सरकार में 9000 करोड़ के अलग अलग प्रपोजल्स विभिन्न प्रदेशों से आए और हमने उनको आवंटित किया। साथ ही जस्टिस शुड नॉट बी डिलेड इस संकल्पना के साथ 1023 फास्ट ट्रैक कोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस के माध्यम से हर राज्य को सुनिश्चित करवाई गई। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के माध्यम से फोरेंसिक साइंस लैब्स की अपग्रेडेशन के लिए आर्थिक व्यवस्था प्रदेश की सरकारों के लिए करवाई गई। राष्ट्रीय इतिहास में पहली बार एक नेशनल डेटाबेस डिजिटली बनाया गया जिसके अंतर्गत सेक्सुअल ऑफेंडर्स की एक सुनिश्चित लिस्ट की जा रही है ताकि अगर पुलिस वेरिफिकेशन में कोई भी व्यक्ति, कोई भी संस्थान, संगठन अगर किसी व्यक्ति का बैकग्राउंड चेक करवा सके तो वो डेटाबेस भी पहली बार देश में उपलब्ध कराया गया है पुलिस स्टेशन के लिए। साथ ही मेरे कार्यकाल में हर पुलिस स्टेशन में महिला हेल्प डेस्क सुनिश्चित हो, ऐसे देश के 10,000 पुलिस स्टेशन जिनमें आज तक हेल्प डेस्क उपस्थित नहीं थे उनके लिए भी हमने आवंटन किया है। बट एज यू नो, लॉ एंड ऑर्डर इज अ स्टेट इशू, सो वी आर परस्यूइंग इट। 2017 में मैडम पहली बार वन स्टॉप क्राइसिस सेंटर्स हर जिले में सुनिश्चित करने का हमने कार्य शुरू किया था। आज वन स्टॉप क्राइसिस सेंटर्स देश के हर जिले में कार्यरत है, लेकिन साथ ही मेरे पास जो आंकड़ा है 3 लाख से ज्यादा महिलाएं उन वन स्टॉप क्राइसिस सेंटर से रेस्क्यू की गई हैं। देश में मोदी सरकार ने 32 महिला हेल्पलाइन शुरू करवाई जिसके अंतर्गत इन 4 सालों में लगभग 58 लाख विमेन हैव बीन असिस्टेड ओनली थ्रू दोज हेल्पलाइंस। सो बिकॉज लॉ एंड ऑर्डर इज अ स्टेट इशू, बिकॉज इट्स एन इशू विच डज नॉट पर्टेन टू माई मिनिस्ट्री, हाउएवर under the aegis of our ministry we are ensuring that we coordinate with states to ensure that they facilitate women not only police help but also legal aid and psychological aid and support that they need if they go through a trauma or a violation. देखिए, मेरे जीवन में शायद पहली बार हुआ ऐसा कि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष, अमेठी के पूर्व सांसद के इशारे पर कांग्रेस के कई पुरुष नेता मेरे आसपास एक ब्याहता की चूड़ियां मांग रहे हैं। यह शायद पहली बार हुआ होगा देश में। लेकिन हाँ, जब मैं एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट के नाते कांग्रेस के खिलाफ आवाज उठाती थी तब अपने एक भाषण में मैंने ये कहा कि मनमोहन सिंह को मैं अपनी चूड़ियां भेजना चाहूंगी। चूड़ी महिला के सामर्थ्य का प्रतीक है, सिर्फ आभूषण नहीं है, और इसलिए मैंने उस व्यक्ति को भेजना चाहा जो विश्व विख्यात थे सोनिया गांधी के पॉलिटिकल रिमोट के नाते। तो जिसमें सामर्थ्य नहीं था, निश्चित रूप से उसका सामर्थ्य बढ़े इसलिए मैंने अपनी चूड़ियां उनको प्रस्तुत करने का प्रयास किया था। मुझ में सामर्थ्य है भाई साहब, वरना मैं अमेठी से चुनाव नहीं जीतती। मैडम, आई हैव नॉट रिफ्यूटेड दैट क्राइम अगेंस्ट विमेन आर अंडरटेकन इन द कंट्री, एंड आई थिंक दैट द क्वेश्चन दैट द जेंटलमैन आस्क्स
पुरुष आयोग शुरू करने की जरूरत है या नहीं। मुझे लगता है जब देश आक्रोशित हो महिला की सुरक्षा को लेकर, तब इस प्रकार के प्रश्न सर आप ना ही पूछे तो अच्छा है। मैं वही कहना चाहती हूँ, इस वक्त जब देश आक्रोशित है तो मेरा आग्रह है आप जैसे पुरुष आयोग गठित होना चाहिए या नहीं, या लड़कियों को संस्कार सिर्फ सिखाना चाहिए या नहीं, ऐसी बातें ना करें तो बेहतर होगा। आई थिंक मैंने आपसे अपने अंग्रेजी के वक्तव्य में कहा था, केंद्र सरकार की ओर से अर्थव्यवस्था की जो हमने एक पेशकश करनी थी प्रदेश सरकारों को, क्योंकि उनकी परिधि में आता है, उसके अंतर्गत ना सिर्फ फोरेंसिक साइंस लैब्स और आपने जैसा कहा इंसाफ हो, लेकिन इंसाफ होने में देर ना हो, उसके लिए सुनिश्चित कराया है कि रेप किट्स हों अथवा फोरेंसिक साइंस लैब्स का सुदृढ़ीकरण हो, अथवा फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना हो, अथवा अगर हमें महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए होम्स बनाने के लिए अर्थव्यवस्था में थोड़ा अपनी ओर से आर्थिक आवंटन करना हो, अथवा अगर हमें वन स्टॉप क्राइसिस सेंटर बनाना हो, केंद्र की सरकार की ओर से ये सारे प्रयास हम सब कर चुके हैं और निरंतर इसमें प्रयत्नशील हैं कि इम्प्लीमेंट इफेक्टिवली हो, ऐसा हमारा संवाद परस्पर प्रदेश की सरकारों के साथ रहता है। थैंक यू सर। तो धन्यवाद आप सब पत्रकार मित्रों, खूब खूब आभार। आ पत्रकार परिषद अहीं आज आपणे पूरी थयेली जाहेर करीए छीए, आप सबनो खूब खूब आभार।